जिसकी वजह से ये पेन था। अभी पेन इम्प्रूव है ना पूरा? इसमें बिल्कुल भी नहीं है, इसमें हो रहा है, इसमें नहीं है, इसमें है। दर्द है? कल को वाला पेज देखो, जो प्लांटर हो रहा था इसमें देखो। जैसे पहले दिन हो रहा था? नहीं बिल्कुल, पहले दिन तो बहुत परेशान सर, मैं ऐसे ऐसे लगा नहीं पा रही थी। पहले नहीं कर पा रहा था। नहीं, अब ये अब काफ़ी तो मैं सीधे कम से कम